मौसम ने शनिवार दोपहर बाद अचानक करवट ले ली। तेज हवाओं के साथ हुई हल्की बारिश से लोगों को भीषण गर्मी से कुछ राहत जरूर मिली। थमने के बाद उमस भरी गर्मी ने आम जनजीवन को पूरी तरह प्रभावित किया। अकबरपुर क्षेत्र में भी पिछले कई दिनों से तेज धूप और गर्म हवाओं के चलते लोग परेशान थे। दोपहर के समय सड़कें और बाजार नजर आ रहे थे। वहीं लोग जरूरी काम होने पर ही घरों से बाहर निकल रहे थे। ऐसे में अचानक बदले मौसम और बारिश से तापमान में गिरावट महसूस हुई। हालांकि राहत ज्यादा देर तक नहीं टिक सकी और बारिश के बाद बढ़ी उमस ने लोगों की परेशानी फिर बढ़ा दी।